इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Redmi Note 7 के अंदर अगर आपको रिंगटोन की प्रॉब्लम आती है तो रिंगटोन की प्रॉब्लम को हम कैसे सोल्व कर सकते हैं, ये मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो वीडियो को आप पूरा देखिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो इसके लिए सबसे पहले आपको सेटिंग्स में जाना होगा अपनी रिंगटोन की प्रॉब्लम को सोल्व करने के लिए। इससे पहले मैं आपको कहना चाहूँगा, अगर आपकी रिंगटोन की प्रॉब्लम एकदम आपको दिखाई दी है कि आपकी रिंगटोन बज नहीं पा रही है, तो आप अपने फ़ोन को बंद करके खोल लीजिए, क्या पता आपकी प्रॉब्लम सोल्व हो जाए। और मैंने देखा है बहुत दफ़े कि इस तरीके से प्रॉब्लम सोल्व हो जाती है। और नहीं होती है तो फिर सेटिंग्स में जाइए। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर अबाउट फ़ोन में जाइए। अबाउट फ़ोन में जाने के बाद सिस्टम अपडेट्स में जाइए। अगर यहाँ पर आपको अपडेट दिखाई देता है तो यहाँ पर उसको अपडेट कर लीजिए। उसके बाद यहाँ से बैक लाइए और बैक लाने के बाद अगर आपकी प्रॉब्लम सोल्व नहीं होती है तो सबसे लास्ट का जो सल्यूशन है वो है कि आप अपने फ़ोन को फॉर्मेट मार लीजिए। यहाँ पर एडिशनल सेटिंग्स में जाइए। एडिशनल सेटिंग्स में जाने के बाद बैकअप एंड रीसेट पर जाइए और यहाँ से अपने फ़ोन को फॉर्मेट मार लीजिए। देखिए यहाँ पर अपने बैकअप को डेटा को ले लीजिएगा जिससे कि आपको प्रॉब्लम ना आए। वैसे आपको यहाँ पर यही कंडीशन है फॉर्मेट मारने की, उसके बाद आपकी रिंगटोन की प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी। तो अगर वीडियो यहाँ पर पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा। और जितना भी प्रोसेस हम कर रहे हैं हमारे Redmi Note 5 Pro में कर रहे हैं, आप किसी भी Redmi के फ़ोन्स में कर सकते हैं। और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा।